Hello all, I am Ketan Anand. I welcome you all to a series of classes which are intended for the students of computer science and engineering, right? This is under the context of AKCSE Adda. So I would like to say that I welcome all of you to the online class or online video series of AKCSE Adda, right? Which is being co-sponsored by Cigna Group of Colleges, one of the most premier colleges of Kanpur city. And along with that, I would also like to add up one thing, that it is exclusively one of those finest colleges of this country which are being run by the industrialists themselves. Because whensoever a student intend to take admission in any professional college or any technical college, the very first thing that basically strikes to the mind of the student is that whether the organization that we are going to join, whether the educational system of that particular organization will fulfill the requirements of the current trend of industries or not. Now, since this college is run itself by industrialists, so this question is not at all validated, right? So again, I would like to welcome all of you to the video lecture series of AKCSE Adda, right? Few things that I would like to clarify before starting this video lecture before you all, that these lectures are basically intended for those students who are going to take up the examinations like as that of GATE or other MC entrance examinations like NIMCET or other examinations, right? These lectures are actually not intended for those students who are going to start it from scratch. Let's say, for example, that if you are going to prepare, if you do have a mindset to go on preparation or to go on for the preparing for the GATE examination, then I do expect that you are either in third year or fourth year, or at least you do have a basic knowledge of computer fundamentals. Agar koi bachcha bilkul scratch se start kar raha hai aur wo soch raha hai ki nahi, wo sabko samajh jayega, toh this is especially not for beginners, right? This is for serious aspirants of GATE and other examinations, right? As it is very much clear from our slide itself, that intended coverage for GATE, that is Graduate Aptitude Test in Engineering, UGC NET, that is National Eligibility Test conducted by University Grant Commission. NIMCET is basically MC entrance examination for NITs, and UPC MC, that is for state MC entrance examination, right? We will be covering the topics that are basically relevant to these examinations, and our special focus will be on question handling and question solving, because there is some difference in between tackling a university exam or end semester papers and taking up these examinations. These are competitive examinations, and these basically require some different frame set of mind. Right, what I want to say, that if you do have a profound knowledge of something, then you are most welcome, and then you are supposed to perform well in your semester examinations. But in order to perform good or well in these examinations, you need to possess intelligence along with knowledge. Okay, now let me quote an example before you. Since I have cracked GATE examination myself, I know it, that there are certain strategies that are basically required to be followed in order to crack these examinations, right? There is some difference between knowledge and intelligence. Hum shuruaat karte hain, ek example lete hain. Yahan pe aapko ek icon dikh raha hai jo hamare AKCSE Adda ka icon hai. Yahan pe aapko orange dikh rahe honge, hai na? If I ask you that what is the meaning of I eat an orange, I eat an orange, iska literal Hindi meaning kya hoga? If I ask you, then the answer should be, मैं एक संतरा खाता हूँ. लेकिन suppose कीजिए, the same question is asked to a robot, that what is meant by, or what is the Hindi version of I eat an orange? Robot will get stuck at this point, because robot is a machine which does possess the knowledge base, which does possess the database, and in the database or knowledge base of the robot, it is feeded that basically orange word is a word which stands for two things. One is for fruit and other is for color. By orange तो एक फल भी है, है ना? और orange एक color भी है. अब यहाँ पे क्या use करना है? Orange के दो meaning है. This is the knowledge that is being possessed by the robot, right? But which meaning has to be used over here? This is the intelligence.
Now this is the difference between having knowledge and having intelligence. In order to crack these examinations, we need to possess intelligence. Or intelligence aayega kya? Kaise? Or kyun? In order to possess this thing, we need to tackle, we need to solve, we need to hit as many MCQs as we can. Jitna jyada se jyada aap MCQ solve karenge, utna jyada se jyada aapko fayda milega. Hota kya hai, hum log ek theoretical concept padhte hain, uske baad jab padh liye to samajh mein aa gaya, fir kuch time baad lagta hai ki hum log bhool chuke hain. We have forgotten that theoretical concept that we had studied earlier. Lekin actually hota nahi hai, kahin na kahin subconscious mind mein wo baitha rehta hai. है ना, अब हमें क्या चाहिए, हमें उस पर्टिकुलर टॉपिक पे एमसीक्यू हिट करना है. बिकॉज हिटिंग द एमसीक्यू विल ओपन अप द डिफरेंट पर्सपेक्टिव ऑफ लुकिंग इनटू द सेम टॉपिक, है ना, वो आपका माइंड ओपन करेगा. तो आपको पढ़िए पढ़िए, थ्योरेटिकल पढ़ने को मैं मना नहीं कर रहा, राइट, बट दिस इज द स्ट्रेटजीज दैट दीज आर द स्ट्रेटजी दैट आई हैड अर्लियर फॉलोड व्हाई आई हैड टू टेक अप माई गेट एग्जामिनेशन. ठीक है, जब मुझे मेरा गेट एग्जामिनेशन देना था तो ये कुछ स्ट्रेटजीज हैं जो मैंने फॉलो की थी. ठीक है, एक टॉपिक पढ़ा, टॉपिक के बाद उस पर एमसीक्यू हिट किया, राइट, क्वेश्चन सॉल्व किया. आई ऑलवेज ट्राई टू सॉल्व एज मेनी प्रॉब्लम्स एज आई कुड. ठीक है, तो हम लोग इन सारी चीज़ों को डिटेल में लेके चलेंगे. लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ और है, वो चीज़ ये है कि हम जिस भी कंसेप्ट को टेकअप कर रहे हैं इन ऑर्डर टू स्टडी, है ना, हमको उसको उसकी डिटेल्ड एनालिसिस करनी है, उसके स्क्रैच को भी समझना है, हर चीज़ को समझना है, राइट. सो अगेन आई वेलकम यू ऑल टू दिस वर्ल्ड ऑफ AK CSE अड्डा. यहाँ पे हम इन चार एग्ज़ाम्स, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, गेट, UG सेनेट, NIMSET, UPSC MC और अदर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जिसमें कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग कहीं ना कहीं एक फंडामेंटल रोल और की रोल प्ले करती है, हम लोग उसको भी कंसिडर करेंगे. ठीक, वी हैव टू कवर अप द डिफरेंट सब्जेक्ट्स, राइट, टॉपिक वाइज हम लोग अलग अलग सब्जेक्ट को टॉपिक वाइज कवर करेंगे. एक बार में कोई भी सब्जेक्ट या कोई भी टॉपिक कवर करना डिटेल्ड एनालिसिस के साथ पॉसिबल नहीं है, है ना. तो हम लोग आगे बढ़ने से पहले हम लोग अब ये देखेंगे कि किसी एक एग्जाम को, सिंस आई एम पर्सनली कीनली इंटरेस्टेड फॉर गेट एग्जामिनेशन, है ना, तो हम लोग ये देखेंगे फिलहाल कि पिछले कुछ सालों में गेट एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस का पैटर्न क्या आ रहा है, किस पैटर्न पे इन लोगों ने क्वेश्चंस किए हैं, राइट, बिकॉज वी शुड बी हैविंग अ क्लियरेंस इन आवर माइंड कि हम लोगों को कौन सा क्वेश्चन और किस टॉपिक को कितना समय देना है, कितना इंपॉर्टेंस देना है, राइट. चलिए, दिस इज सब्जेक्ट वाइज वेटेज एनालिसिस ऑफ द डिफरेंट सब्जेक्ट्स. ठीक है, ये मैंने गेट का दिखाया है, बाकी जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होते हैं वो भी कहीं ना कहीं अप्रॉक्सीमेटली, मैं ये नहीं करें दैट दे आर आइडेंटिकल, बट अप्रॉक्सीमेटली कहीं ना कहीं आसपास होते हैं. इस एनालिसिस को एक बार थोड़ा सा डिटेल में हम लोग देखते हैं, है ना. देखिए, गेट एग्जामिनेशन की बात करें तो 2017, 18, 19, 20 चार साल का एनालिसिस पेपर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, है ना. इंजीनियरिंग मैथ का एक पर्टिकुलर ये है, एक पर्टिकुलर वेटेज रहा है. लेकिन सबसे पहले द पॉइंट विच आई वुड लाइक टू पॉन्डर इज दैट जनरल एप्टीट्यूड पर आप देखेंगे तो हर साल 15% क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड से आए, राइट. इसका मतलब है 85% जो क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके कोर कंप्यूटर साइंस पार्ट से आ रहे हैं. 15% ऑफ द क्वेश्चंस आर बेसिकली बीइंग आस्क्ड फ्रॉम जनरल एप्टीट्यूड. अब थोड़ी सी, बहुत जल्दी से हम थोड़ा सा एनालिसिस कर लें. इंजीनियरिंग मैथ और डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, दीज टू सब्जेक्ट्स आर बेसिकली रिलेटेड टू ईच अदर अप टू सम एक्सटेंट, है ना, इनका वेटेज आपके सामने है. अब ये दो सब्जेक्ट हैं, डाओ और डेटा स्ट्रक्चर. डा क्या है, डिज़ाइन एंड एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम, और डेटा स्ट्रक्चर एक अलग सब्जेक्ट है. ठीक है, मैं इस पे आऊँगा. उसी तरह से डिजिटल लॉजिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और डिजिटल लॉजिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और ऑपरेटिंग सिस्टम, दीज आर समवट रिलेवेंट टू ईच अदर. ऑटोमेटा कंपाइलर डिज़ाइन रिलेटेड है. कंप्यूटर नेटवर्क और DBMS, ये थोड़ा सा डिफरेंट पैराडिग्म है. सो व्हाट आई मीन टू से, यू कैन नॉट अफोर्ड टू स्किप फ्यू ऑफ द सब्जेक्ट्स. आप ये सोच रहे हो कि अगर 10-11 सब्जेक्ट है, हम कुछ सब्जेक्ट को स्किप कर दें और उसके बाद आई शुड गो एंड टैकल दिस एग्जामिनेशन, तो ये नहीं पॉसिबल है. आपको सब्जेक्ट्स को तो कवर अप करना ही पड़ेगा. ठीक है, अब देखिए, वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर वीडियो एंड आवर लेक्चर्स विद द सब्जेक्ट डेटा स्ट्रक्चर. हम लोग अपना पूरा वीडियो और पूरा लेक्चर किससे स्टार्ट करेंगे, डेटा स्ट्रक्चर. डेटा स्ट्रक्चर को सेलेक्ट करने का एक कारण है. सबसे पहले आप इसका वेटेज देखिए, 2017 अप्रॉक्सीमेटली 15% 10% 12% 13%.
इतना वेटेज किसी और का सब्जेक्ट का नहीं होता, किसी और सब्जेक्ट का नहीं है. एंड डेटा स्ट्रक्चर इज अ सब्जेक्ट विच इज नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट फॉर दीज टाइप ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशंस, राइट, इट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट फॉर द रिक्रूटमेंट प्रोसेस ऑफ द डिफरेंट कंपनीज विच यू हैव टू फेस आफ्टर कंप्लीटिंग योर ग्रेजुएशन. आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करोगे, ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आप डिफरेंट कंपनीज को फेस करोगे, वहाँ भी डेटा स्ट्रक्चर भरी रहती है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं डेटा स्ट्रक्चर से, बिकॉज डेटा स्ट्रक्चर और डिजाइन एंड एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम. अब देखिए ये दो सब्जेक्ट हैं, डेटा स्ट्रक्चर और डिजाइन एंड एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम. आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देंगे तो आपको क्लियर यहाँ पता चल रहा है कि कंबाइंड वेटेज लगभग 21%, 17%, 20%, 90%. ये दोनों सब्जेक्ट ऐसे हैं कि आपने एक सब्जेक्ट पे होल्ड ले लिया तो दूसरे सब्जेक्ट का 90% पार्ट कवर अप हो जाता है, राइट. सो मोस्ट इंपॉर्टेंटली डेटा स्ट्रक्चर इज वन ऑफ द फाइनेस्ट सब्जेक्ट टू स्टार्ट आवर वीडियोज विथ, है ना. हम लोग डेटा स्ट्रक्चर से शुरुआत करेंगे और धीरे धीरे हम लोग प्रोसीड करेंगे. देखिए सिंस दिस इज द फर्स्ट वीडियो ऑफ दिस चैनल सो आई हैव डेडिकेटेड सम टाइम फॉर द ओरिएंटेशन पर्पस, क्योंकि ये भी मेरा काम था कि कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत स्ट्रेटजीज की मैं बात कर लूँ, स्ट्रेटजीज के बारे में डिस्कशन कर लूँ. अनटिल और अनलेस यू आर वेल अवेयर ऑफ द मेथड और द स्ट्रेटजीज डेट यू हैव टू फॉलो, राइट, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट टू फॉर यू गाइज टू क्रैक दीज एग्जामिनेशन, ठीक है. तो हम लोग अपनी शुरुआत कहाँ से करेंगे, डेटा स्ट्रक्चर से शुरुआत करेंगे. चलिए नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द सब्जेक्ट डेटा स्ट्रक्चर. मैंने पहले भी कहा और एक बार फिर कह रहा हूँ कि दिस वीडियो इज नॉट फॉर द बिगिनर्स, दिस इज वीडियो इज नॉट फॉर दोज स्टूडेंट्स हु आर गोइंग टू स्टार्ट इट फ्रॉम स्क्रैच. आपके पास कुछ ना कुछ फंडामेंटल होना चाहिए. आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस विद यू डेट वट इज डेटा स्ट्रक्चर, वट इज द डेफिनेशन ऑफ डेटा, वट इज मीन बाई स्ट्रक्चर, दीज टाइप ऑफ क्वेश्चन आई एम नॉट गोइंग टू टेक इन टू कंसिडरेशन, है ना. यो गेट का है, हाँ एक बहुत बेसिक फंडामेंटल चीज़ होती है डेटा और इन्फॉर्मेशन कंप्यूटर साइंस में, मैं उसको थोड़ा सा आपके लिए डिस्कस कर दे रहा हूँ, बस एक मिनट का है, उसको समझ लीजिए. वट इज द डिफरेंस बिटवीन डेटा एंड इन्फॉर्मेशन, because these are the two points which are not only intended or which are not only important for this subject. ये DBMS में भी आपका सीधे काउंटर करता है ये पॉइंट डेटा और इन्फॉर्मेशन का. अब एक चीज़ समझिए, इसको ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पे कुछ डेटा लिख रखा है. ये एक डेटा मैंने यहाँ पे आपके सामने लिख दिया, दिस इज समथिंग रिटन ओवर हियर. यहाँ पे है ए बी 40 के सेल, एज 20, 13 के 32, राइट. आर यू एबल टू गेट समथिंग फ्रॉम इट, आपको इससे कुछ समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है. अब ये जो डेटा है इसको मैं रीअरेंज करता हूँ और आपके सामने रखता हूँ, ठीक है. ए है, ए लिख दिया, बी है, बी लिख दिया, उसके बाद सेल है, सेल यहाँ लिख दिया, उसके बाद एज है, एज यहाँ लिख दिया, ठीक है. उसके बाद 40 के है, 40 के यहाँ लिख दिया, देन आफ्टर 13 के है, 13 के यहाँ लिख दिया, फिर इसका 20 और 32 है यहाँ लिख दिया. अब आप बताइए कि यहाँ से कुछ रिवील हो रहा है, सर्टेनली देयर इज समथिंग विच इज़ बीइंग रिवील्ड आउट ऑफ हियर. आपको साफ दिख रहा है कि ए और बी दो शख्स हैं, एक की सैलरी 40 के यानी 40,000 है, एक की सैलरी 13 के यानी 30,000 है, 13,000. एक की एज 20 ईयर्स है, एक की एज 32 है, राइट. देखो तो फिगर्स आर एग्जैक्टली द सेम, दोनों फिगर बिल्कुल सेम है, कोई अंतर नहीं है दोनों में, है ना. बट द डिफरेंस इज देयर, दिस इज डेटा एंड दिस इज प्रोसेस डेटा, राइट. दिस इज मेयर डेटा एंड दिस इज प्रोसेस्ड डेटा. समझ में आ रही बात, द डेटा आफ्टर बींग प्रोसेस गेट्स कन्वर्टेड इन टू इन्फॉर्मेशन. तो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, डेटा इन्फॉर्मेशन का एक फंडामेंटल डिफरेंस होता है, ठीक है. अब डेटा स्ट्रक्चर की हम बात करें, डेटा स्ट्रक्चर में जो भी टॉपिक्स हम कवर करेंगे, डेटा स्ट्रक्चर में जो भी टॉपिक्स हम पढ़ेंगे, ठीक है, उसको बेसिकली हम चार पार्ट में कैटेगराइज करेंगे. वन इज सर्चिंग एंड सॉर्टिंग, उसके बाद है ट्री एंड ग्राफ, रिकर्सन एंड एरे, स्टैक क्यू एंड लिंक्ड लिस्ट, राइट.
ऑल द डिफरेंट टॉपिक्स ऑफ डेटा स्ट्रक्चर विल बी कवर्ड अंडर दीज हेडिंग्स, है ना. सर्चिंग एंड सॉर्टिंग, ट्री एंड ग्राफ, रिकर्सन एंड एरेज, स्टैक, क्यू एंड लिंक्ड लिस्ट. ठीक है. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट स्ट्रेट वे विथ आवर टॉपिक. वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ सॉर्टिंग. हम लोग अब सॉर्टिंग से शुरू करेंगे. ठीक है. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ सॉर्टिंग. सॉर्टिंग होता क्या है? वट एक्चुअली द सॉर्टिंग इज. सॉर्टिंग एक्चुअली मीन्स अरेंजिंग द डेटा आइटम्स ईदर इन इंक्रीजिंग ऑर्डर और इन डिक्रीजिंग ऑर्डर. सॉर्टिंग में हमें क्या करना है, जो डेटा है या जो डेटा आइटम है उसको या तो हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे या तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे. देखो रियल लाइफ वर्ल्ड में या रियल लाइफ में ये चीज़ बहुत आसान लगती है कि नहीं, किसी भी कोई डेटा दे रखा है 3, 4, 6, 8, 9, 12, 21, राइट, 6, 9, उसको सॉर्ट कर दिया, उसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगा दिया, उसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगा दिया, राइट, बिकॉज वी डू पजेस, बींग द ह्यूमन बींग वी डू पजेस द इंटेलिजेंस. लेकिन कंप्यूटर ऐसे नहीं काम करता. कंप्यूटर हैज़ टू फॉलो सम सेट ऑफ एल्गोरिथम इन ऑर्डर टू परफॉर्म एनी टास्क. अगर वो कुछ भी कर रहा है तो उसको एल्गोरिथम फॉलो करनी है. ठीक है. तो सॉर्टिंग बेसिकली क्या है, अरेंजमेंट ऑफ द डेटा आइटम इन सम प्री स्पेसिफाइड मैनर, आइदर इट शुड बी इन इंक्रीजिंग ऑर्डर और इट शुड बी इन डिक्रीजिंग ऑर्डर. तो अगर इस तरह से हम डेटा का अरेंजमेंट कर रहे हैं देन दैट इज वॉट वी कॉल एज सॉर्टिंग, राइट. दे आर सो मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉर्टिंग. सॉर्टिंग का मतलब आई डू होप सबको क्लियर हो गया होगा. ठीक है. दे आर सो मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉर्टिंग लाइक एज एक्सटर्नल, इंटरनल सॉर्टिंग, बबल सॉर्ट, सेलेक्शन सॉर्ट, इंसर्शन सॉर्ट. अभी देखिए पिछले स्लाइड्स पर मैंने कुछ एग्जामिनेशन का जिक्र किया था, गेट एग्जामिनेशन का जिक्र किया, निमसेट एग्जामिनेशन का जिक्र किया, और भी एग्जामिनेशन का जिक्र किया है मैंने. अलॉन्ग विद डैट और भी कई सारे एग्जामिनेशन होते हैं, जितने भी कंपनीज का आप इंटरव्यू क्रैक करोगे, रिटन दोगे, इफ़ वी इंक्लूड ऑल दीज एग्जामिनेशन दैट एन एवरेज कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट हैज़ टू फेस इन द फाइनल ईयर, देन आई कैन श्योरली से दैट he or she will have to tackle at least 2 to 3 questions if he or she is going to face multiple number of examinations. मतलब sorting से 2 या 3 question आप कहीं ना कहीं encounter करोगे ही करोगे. तो sorting बहुत important topic होता है, right? And that is why I have picked up this topic sorting, ताकि कहीं ना कहीं relevance मिल सके. ठीक है. हम लोग शुरुआत करेंगे bubble sort से, right? बबल सॉर्ट को देखेंगे कैसे ये काम करता है, हाउ इज इट एक्चुअली एग्जीक्यूटेड. हम लोग इसका एग्जीक्यूशन भी देखेंगे. उसके बाद हम लोग कुछ MCQs डिस्कस करेंगे. जैसे मैंने पहले बोला MCQs को हैंडल करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है. ठीक है. तो नाउ वी आर गोइंग टू हैंडल नाउ वी आर गोइंग टू टैकल द बबल सॉर्ट. ठीक है. सॉर्टिंग आपको क्लियर हो गई डेट कि सॉर्टिंग क्या है, अरेंजमेंट ऑफ डेटा आइटम्स आइदर इन इंक्रीजिंग ऑर्डर और इन डिक्रीजिंग ऑर्डर. अब हम लोग शुरू करेंगे क्या, बबल सॉर्ट. बबल सॉर्ट इज ऑल्सो एन एल्गोरिथम इन ऑर्डर टू अरेंज द डेटा आइटम्स, राइट. यू नो इट वेरी वेल, आप लोग सब लोग CSE के स्टूडेंट हो, कंप्यूटर साइंस थोड़ा बहुत जानते हो कि वट एवर द डेटा टाइप इज, वेदर इट इज इंटीजर, फ्लोट, कैरेक्टर, पॉइंटर, वट सो एवर इट इज, राइट, इफ वी हैव टू कैरी मल्टीपल नंबर ऑफ डेटा देन वी यूज टू यूज अ डेटा स्ट्रक्चर कॉल्ड एज एरे. हम लोग एरे का यूज करते हैं, है ना. और एरे बेसिकली दिस इज द वे टू रिप्रेजेंट एन एरे. ठीक है. अब एल्गोरिथम के एग्जीक्यूशन पे हम शुरुआत करते हैं. मैंने पहले भी बोला है कि देखिए दिस वीडियो इज नॉट इंटेंडेड फॉर दोज स्टूडेंट्स हु आर स्टार्टिंग इट फ्रॉम स्क्रैच. दिस इज नॉट मेंट फॉर बिगिनर्स. तो इसमें मैं बहुत चीज़ें फॉर आई फॉर लूप इतना आपको मालूम होगा कि लूप कैसे काम करता है ना. आई डू होप एंड आई डू एक्सपेक्ट. मैं इसका एग्जीक्यूशन बता रहा हूँ और ये सॉर्टिंग इम्पॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है. ठीक है. लेट्स कंसीडर एन एरे. अब ये कह रहा है कि फॉर आई इक्वल टू जीरो आई इज लेस देन एन. तो एन जो हो गया टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हमको लेना है सॉर्ट करने के लिए. ठीक है. लेट वी टेक 5 एलिमेंट्स. फाइव 3, 2, 7, 1. ठीक है. इसका एग्जीक्यूशन मैं अगले साइड पे दिखाऊंगा, फिलहाल मैं बहुत बेसिक बता रहा हूँ. ठीक है. हमने ले लिया तो यहाँ टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो गए, 1, 2, 3, 4, 5. देयर एन की वैल्यू, द वैल्यू ऑफ एन बिकम्स 5. यहाँ तक सब क्लियर हो गया, है ना. अब ये कह रहा है फॉर आई इक्वल टू जीरो. देखिए दिस इज द इंडेक्सिंग. आई की इंडेक्सिंग, सॉरी जो एरे होती है इसकी इंडेक्सिंग 0 से शुरू होती है, 0, 1, 2, 3, 4.
फॉर आई इक्वल टू जीरो, ये लूप जीरो से शुरू होगा, आई इज लेस देन एन माइनस वन, एन माइनस वन कितना हो जाएगा, एन माइनस वन क्या हो गया, फाइव माइनस वन, दिस बिकम्स फोर। अब ये क्या कह रहा है, आई शुड बी लेस देन एन माइनस वन, यानी आई शुड बी लेस देन फोर। तो इसका मतलब क्या है, आई जीरो से शुरुआत हो रहा है, आई वन पे जाएगा, आई टू पे जाएगा और आई थ्री पे जाएगा। फॉर लूप है, फॉर लूप का क्या होता है, इनिशियलाइजेशन कंडीशन मोडिफिकेशन। अगर कंडीशन ट्रू है तो हमारा जो कंट्रोल है वो सीधे लूप के अंदर आ जाता है। फिर हम जे लूप पे जाएंगे, जे की कंडीशन क्या कह रही है, जे इक्वल टू जीरो, यानी जे इक्वल टू जीरो, ये भी शुरुआत यहीं से कर रहा है, जे इक्वल टू जीरो से। आगे क्या कह रहा है, जे इज लेस देन एन माइनस वन माइनस आई, जे इज लेस देन एन माइनस वन माइनस आई। मान लो कि हम लोग आई इक्वल टू जीरो से शुरुआत कर रहे थे, तो j की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, n कितना है, n इज टोटल 5, माइनस वन माइनस आई, यहाँ पे j की वैल्यू कितनी हो जाएगी, j शुड बी लेस देन 4। ठीक, ये मैंने दो लूप के बारे में केवल बताया आपको, ठीक है। स्पेशली दोज स्टूडेंट्स जिनको c का थोड़ा भी बहुत बेसिक नॉलेज होगा इसको समझ रहे होंगे, इसको इतना डिटेल में बताने की जरूरत भी नहीं थी। मैं अब एक चीज़ केवल आपको यहाँ बता रहा हूँ, उसको ध्यान से देखिएगा और फिर मैं नेक्स्ट स्टेप पे नेक्स्ट स्लाइड से इसका एग्जीक्यूशन बताऊंगा। इसको यहां पे बहुत ध्यान से देखने की जरूरत है ना। ये हो क्या रहा है, इफ ए जे और ए जे प्लस वन, ये ए जे मतलब देखो ए ऑफ जे, इसका मतलब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इंडेक्स रिप्रेजेंट कर रहा है एरे का, राइट। ये हमारे पास जो एलिमेंट थे एरे के एलिमेंट, क्या के एलिमेंट थे, 5 3 2 7 1, 5 3 3 2 7 1, ये जीरोथ इंडेक्स है तो जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। अगर ए जे जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है तो ए जे प्लस वन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वनथ एलिमेंट रिप्रेजेंट कर रहा है, आप लोग सब जानते हो। मैं फिर कह रहा हूँ, बहुत स्क्रैच से बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा डिटेल अभी बताना संभव नहीं है। मैं केवल इस चीज़ का एलिब्रेशन यहाँ पर फिर से कर दे रहा हूँ, यहाँ पर हो क्या रहा है। फिर जब हम देखिए, जब न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, देन वी विल बी बैक टू दिस एल्गोरिथम और तब हमें वहाँ ज़्यादा बेटर समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैंने आपको यही बताया कि ये लूप क्या काम कर रहा है और ये लूप क्या काम कर रहा है, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, इस कोडिंग में क्या हो रही है, देखिए होता क्या है कि मान लो कि हमने लिखा a इक्वल टू 5, तो कोडिंग की दुनिया में अगर हम सिंगल इक्वल लगा रहे हैं तो इसका मतलब होता है RHS की वैल्यू LHS में कॉपी हो रही है। द वैल्यू डेट इज देयर ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ द इक्वेशन इज गेटिंग कॉपीड इन टू लेफ्ट हैंड साइड, यही होता है एग्जैक्टली, ठीक है। मैं इस पार्ट का मतलब बता रहा हूँ, बाकी ये तो अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, a इक्वल टू 5, b इक्वल टू 4, तो इसका मतलब है a एक वेरिएबल है जिसमें 5 है और b एक वेरिएबल है जिसमें 4 है। अब हम आपसे कहें कि दोनों को आपस में पलट दो, दोनों की वैल्यू पलट दो, भाई a में 4 कर दो और b में 5 कर दो, तो इसका मतलब इसको कहते हैं म्यूचुअली स्वैप करना, एक दूसरे से वैल्यू इंटरचेंज करना। अब इसको करना है, मैंने आपको बताया कि सिंगल इक्वल का मतलब होता है राइट हैंड साइड की वैल्यू को लेफ्ट हैंड साइड में कॉपी कर देना। अब अगर हमें ये करना है, इसकी स्वैपिंग करनी है, तो हम क्या करेंगे, किसी एक थर्ड वेरिएबल को ले लेंगे, राइट। एक थर्ड वेरिएबल हमने सी ले लिया, ठीक है, और सी में हमने डाल दिया किसको, ए को, राइट हैंड साइड लेफ्ट हैंड साइड में कॉपी हुआ, ए की वैल्यू चली गई 5। उसके बाद हम क्या किए, बी की वैल्यू उठा के डाल दी ए में 4। उसके बाद हम क्या किए, C की वैल्यू उठा के डाल दिए B में, फाइव फोर का 4 5 हो गया। यही यहाँ पे स्वैपिंग हो रही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो रहा, और मैंने आपको बहुत स्क्रैच पे बहुत बेसिक चीज़ बताई है, आई डू एक्सपेक्ट कि ये सबको समझ में आ रहा होगा। अब मैं डायरेक्टली बबल सॉर्ट का एग्जीक्यूशन बता रहा हूँ आपको, ठीक। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द एग्जीक्यूशन ऑफ बबल सॉर्ट, ठीक है। This is element number 0, this is element number 1, this is element number 2, this is element number 3 and this is element number 4. So, ये algorithm क्या कहती है कि पहले पास में हमको सारे element ले लेने हैं, 5 3 2 7 1, ठीक है, राइट। देन आफ्टर वी हैव टू कम्पेयर दीज टू एलिमेंट्स, हम इसको कंपेयर करेंगे, अगर इधर वाला बड़ा है तो स्वैपिंग हो जाएगी। स्वैपिंग का कंटेक्स मैंने आपको बताया, मतलब इधर का उधर अलदा बदली आपस में, राइट। If this is small, then it is okay. अगर ये छोटा है ठीक, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर ये बड़ा है तो स्वैपिंग हो जाएगी। अब यहाँ पे स्वैपिंग होगी तो क्या हो जाएगा, दिस विल बिकम 3 5 2
7 1. ठीक है, देन वी विल मूव फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट स्टेप. इन दोनों के बीच में कंपेयर होगा, ये बड़ा है. शुड देयर बी एनी स्वैपिंग? यस, यहाँ पे स्वैपिंग होगी. 3 2 5 7 1. ठीक है, नेक्स्ट दीज टू एलिमेंट्स आर टेकन इनटू कंसिडरेशन. 3 2. भाई ये दोनों देखिए, इनको हम आपस में कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन क्या ये बड़ा है? नहीं, ये छोटा है. इनका ऑर्डर सही है ना, तो इनको हम स्वैप नहीं करेंगे, इनको हम एज इट इज रहने देंगे. 5 7 1. ठीक है, फिर नेक्स्ट स्टेप, भाई इनका भी कंपेयर हो गया है ना, अब किसका कंपेयर होना है? इन दोनों का कंपेयर होना है. तो 3 2 5, 7 बड़ा है, तो 7 क्या हो जाएगा? 1 से स्वैप हो जाएगा. ठीक, दिस विल बिकम 1 एंड 7. ठीक, आपने लास्ट एलिमेंट तक कंपेरिजन कर लिया. दिस वॉज पास 1, बात को समझिएगा. दिस वॉज पास 1. पास 1 में आपने सारे के सारे एलिमेंट्स को आपस में कंपेयर कर लिया, सब कुछ हो गया, इसमें अब कोई इशू नहीं है. आप क्लियरली यहाँ पे देख रहे हो कि जो आपका एरे था, जितने एलिमेंट्स थे, उसमें जो सबसे बड़ा एलिमेंट था वो सबसे लास्ट में आ चुका है. दिस एलिमेंट ओवर हियर इज कॉल्ड एज बबल्ड आउट. ये एलिमेंट बबल्ड आउट हो चुका है, इसीलिए दिस सॉर्टिंग इज ऑल्सो रिगार्डेड एज बबल सॉर्ट. दिस वॉज फर्स्ट पास. अब इसके बाद हम लोग कहाँ आ जाएंगे? पास 2 में आ जाएंगे. जब पास 2 में आ जाएंगे है ना, तो हमारे पास इनपुट एलिमेंट्स 3 2 5 1 7. दिस एलिमेंट हैज ऑलरेडी बीन सॉर्टेड. तो अगर आप एल्गो में जाएंगे और आप जे का लूप देखेंगे, तो वहां पे लिखा है जे शुड बी लेस देन एन माइनस 1 माइनस आई. इसका मतलब ये है कि जब आई की वैल्यू 1 हो गई तो जे इसके लिए एग्जीक्यूट नहीं करेगा. ये ऑलरेडी सॉर्टेड है पास 1 के हिसाब से. ठीक है, तो वी हैव टू डू द कंपेरिजन. 3 2, स्वैपिंग रिक्वायर्ड? यस रिक्वायर्ड. 2 3 5 1 7, इन दोनों को कंपेयर कीजिए. स्वैपिंग रिक्वायर्ड? नो स्वैपिंग रिक्वायर्ड, बिकॉज 3 and 5 आर ऑन देयर एक्चुअल पोजिशन. तो 2 3 5 1 7. नाउ कंपेयर दीज टू एलिमेंट्स. 5 1, स्वैपिंग रिक्वायर्ड? बिल्कुल रिक्वायर्ड है, क्योंकि 1 छोटा है, इट शुड बी ऑन लेफ्ट पोजिशन, राइट? तो इट बिकम्स 2 3 1 5 7. देन इन द लास्ट वी हैव टू कंपेयर दीज टू एलिमेंट्स. इज स्वैपिंग रिक्वायर्ड? नो, नो स्वैपिंग रिक्वायर्ड, क्योंकि 5 छोटा है, वो लेफ्ट वर्ड है, कोई दिक्कत नहीं, राइट? 5 और 7 में कंपेयर करेंगे तो कोई रिक्वायरमेंट है नहीं, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है सॉर्टिंग का. अब एक चीज़ और समझिए, यहाँ पे एल्गोरिथम के हिसाब से आपका 7 जो है वो पिछले स्टेप में सॉर्ट आउट हो चुका है, वो अपनी एक्चुअल पोजीशन को रीगेन कर चुका है. तो ये लास्ट वाली स्वैपिंग, लास्ट वाली कंपैरिजन हमको करने की ज़रूरत ही नहीं है. ठीक है, हमेशा हम इस लेवल ऑफ कंपैरिजन तक जाके रुक जाएंगे. तो 3 2 3 1 5 7, अब ये पास 2 का सारा कंपैरिजन हो गया, सारा एग्जीक्यूशन हो गया. ठीक है, अब जब सारा एग्जीक्यूशन हो गया तो आपको एक बात समझ में आ रहा होगा कि पास 2 के बाद जो सेकेंड हाईएस्ट एलिमेंट था, दैट इज अगेन ऑन इट्स एक्चुअल पोजीशन. पास 1 में जो हाईएस्ट एलिमेंट था, द फर्स्ट हाईएस्ट एलिमेंट वाज ऑन इट्स एक्चुअल पोजीशन, एंड इन पास 2 द सेकेंड हाईएस्ट एलिमेंट इज एट इट्स एक्चुअल पोजीशन. ठीक है, अब हम लोग पास 3 पे जाएंगे. पास 3 पे जब हम जा रहे हैं तो हमारे पास इनपुट क्या मिल रहा है? 2 3 1 5 और 7. अब हमें क्या करना है? वही स्वैपिंग वाला पूरा प्रोसीजर. 2 और 3 का कंपेरिजन कीजिए. कोई ज़रूरत है स्वैपिंग की? नहीं. 2 3 1 5 7. 3 1 का कीजिए. इज द स्वैपिंग रिक्वायर्ड? हाँ, स्वैपिंग रिक्वायर्ड है, क्योंकि 1 लेफ्ट होना चाहिए और 3 राइट होना चाहिए. तो क्या हो गया? 2 1 3 5 7. ठीक है, 3 को 5 से कीजिए. आप बताइए कि जेन्युइनली इट इज़ रिक्वायर्ड? नहीं, क्योंकि ये तो ऑलरेडी अपनी सॉर्टेड जगह पे पहुंच चुका है. लेकिन अगर एक मिनट के लिए होता तो ये क्या हो जाता? कोई चेंज नहीं होता है ना. यहाँ पे पास 3 आपका कंप्लीट हो गया. ठीक है, पास 3 आपका कंप्लीट हो गया. आप 5 7 को भी कंपेयर कर लीजिए, वो अपनी ओरिजिनल जगह पे रहेंगे. तो जब थर्ड पास आपका कंप्लीट हो जा रहा है, तो आप देख रहे हो कि थर्ड हाईएस्ट एलिमेंट
इज ऑन इट्स एक्चुअल पोजिशन. थर्ड हाइएस्ट एलिमेंट अपनी एक्चुअल पोजिशन पे आ चुका है. हर पास की एक यूटिलिटी है. अब पास फोर पे चलते हैं हम लोग. पास फोर पे इनपुट क्या मिल जाएगा, 2, 1, 3, 5 और 7. कंपेयर कीजिए. स्वैपिंग ज़रूरत है? हाँ ज़रूरत है. 1, 2, 3, 5, 7 कंपेयर कीजिए. इज द स्वैपिंग रिक्वायर्ड? नो स्वैपिंग इज रिक्वायर्ड, क्योंकि ये तो एलिमेंट ऑलरेडी सॉर्टेड हो चुके हैं तीन पास में. इसके बाद कोई भी एलिमेंट के सॉर्ट होने की कोई कंडीशन नहीं बची है. तो यहाँ पे आके ये रुक जाएगा. और आपको ये समझ में आ रहा है कि फोर्थ पास में जब आप आए हो तो फोर्थ हाईएस्ट एलिमेंट इज ऑन इट्स एक्चुअल पोजिशन. अब आप लॉजिकली मुझे बताइए कि अगर किसी एरे में या हमारे पास सॉर्टेड डेटा के रूप में 5 एलिमेंट है जिसमें 4 अपनी ओरिजिनल जगह पे हैं, तो क्या 5वें को रीलोकेट करने की ज़रूरत है? भाई 5 एलिमेंट में से 4 अपनी ओरिजिनल जगह पे हैं और 5 ही जगह है, तो 5वां तो ऑटोमेटिकली अपनी सही जगह पे हो जाएगा, राइट? सो दिस इज ऑल व्हाट बबल सॉर्ट इज अबाउट. बबल सॉर्ट यही है. हर स्टेप में हाईएस्ट एलिमेंट इज बीइंग बबल्ड आउट एंड दैट इज व्हाई दिस सॉर्टिंग इज कॉल्ड एज बबल सॉर्ट. और यही चीज़ वहाँ से भी, जो हमारा एल्गोरिथम था वहाँ से भी एग्जीक्यूशन के दौरान यही चीज़ कहीं ना कहीं परिलक्षित हुई थी. हर स्टेप पे हम आखिरी वाले एलिमेंट को, सेकंड लास्ट एलिमेंट को, यहाँ पे हमने आखिरी तक कंपैरिजन किया, यहाँ पे हम लास्ट एलिमेंट को कंपैरिजन करने की कोई ज़रूरत नहीं रही, यहाँ पे लास्ट 2 एलिमेंट को कंपैरिजन करने की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ पे लास्ट 3 एलिमेंट को कंपैरिजन करने की कोई ज़रूरत नहीं. हर स्टेप पे, हर पास के बाद, ठीक है, जो लास्ट मोस्ट एलिमेंट है, पहले पास पे हाईएस्ट एलिमेंट सॉर्ट आउट हो रहा है, सेकंड पास पे सेकंड हाईएस्ट एलिमेंट सॉर्ट आउट हो रहा है, थर्ड पास पे थर्ड हाईएस्ट एलिमेंट सॉर्ट आउट हो रहा है. तो इस तरह से हर पास के बाद उस नंबर का हाईएस्ट एलिमेंट ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट होता जा रहा है, ठीक है. लेट्स मूव टू द बबल सॉर्ट एल्गोरिथम अगेन. यहाँ पे आप देखिए आई इक्वल टू 0 से अब देखिए जो पिछला एग्जीक्यूशन हमने किया है उसमें एन कितने थे, टोटल एलिमेंट्स 5 थे. कितने पासेज आपके चले, पास 1, पास 2, पास 3, पास 4. तो आई की वैल्यू 0, 1, 2, 3 और आई कहाँ से कहाँ तक चलने को कह रहा था, 0 से एन माइनस 1, एन माइनस 1 से कम होना चाहिए, यानी एन शुड बी लेस देन, सॉरी आई शुड बी लेस देन एन माइनस 1, यही होना चाहिए था ना. एन की वैल्यू कितनी है, आई शुड बी लेस देन 5 माइनस 1, आई शुड बी लेस देन 4, यानी आई 3 तक होना चाहिए. और 0, 1, 2, 3 तक ही आई चला है, आई स्टार्ट हुआ था 0 से, ठीक है. आई थिंक द एल्गोरिथम एंड इट्स एग्जीक्यूशन बोथ शुड बी क्लियर टू यू ऑल, ठीक है. अब हम लोग टैकल करेंगे कुछ MCQs दैट आर डायरेक्टली रिलेटेड टू दिस बबल सॉर्ट एल्गोरिथम, ठीक है. इफ़ यू डू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी एट एनी टाइम, राइट. दो स्टूडेंट्स आर सिटिंग ओवर हियर इन द क्लास, दे कैन आस्क मी. ऐसा चुप होने के बैठने की जरूरत नहीं है. देखिए, व्हाट इज एन एक्सटर्नल सॉर्टिंग एल्गोरिथम? एक्सटर्नल सॉर्टिंग एल्गोरिथम क्या है? अब ये कह रहा है द ऑप्शंस आर एल्गोरिथम दैट यूजेस टेप और डिस्क ड्यूरिंग द सॉर्ट, एल्गोरिथम दैट यूजेस मेन मेमोरी ड्यूरिंग द सॉर्ट, एल्गोरिथम दैट इन्वॉल्व्स स्वैपिंग, ठीक है, एंड एल्गोरिथम दैट आर कंसीडर्ड इन प्लेस, ठीक है. एक्सटर्नल सॉर्टिंग एल्गोरिथम आर दोज एल्गोरिथम दैट बेसिकली रिक्वायर्ड सम सॉर्ट ऑफ मेमोरी अदर देन व्हाट दे हैव एज देयर मेन मेमोरी, ठीक है. तो हर वो एल्गोरिथम जिसको टेप या डिस्क की ज़रूरत होती है उसको हम लोग क्या कह देते हैं, एक्सटर्नल सॉर्टिंग एल्गोरिथम. अब अगर मैं आपसे पूछ दूँ यहीं पे एट द सेम टाइम, इफ़ आई राइज अप द क्वेश्चन दैट व्हाट इज इंटरनल सॉर्टिंग एल्गोरिथम, तो इंटरनल सॉर्टिंग एल्गोरिथम क्या हो जाएगी भाई? एक्सटर्नल क्या है, जिनको मेन मेमोरी के अलावा एक्सटर्नल मेमोरी की ज़रूरत पड़ रही है, जैसे टेप या फिर डिस्क, तो वो हो गया एक्सटर्नल. तो इस क्वेश्चन का हमारा सही सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, एल्गोरिथम डैट यूजेस टेप और डिस्क ड्यूरिंग द सॉर्ट, वो क्या हो गई हमारे पास में, एक्सटर्नल सॉर्टिंग एल्गोरिथम. अब अगर इसी में कोई पूछ दे कि व्हाट इज इंटरनल सॉर्टिंग एल्गोरिथम, तो एक्सटर्नल वो है जिसको मेन मेमोरी के अलावा टेप और डिस्क की ज़रूरत पड़ रही है, तो इंटरनल कौन हो जाएगा, इंटरनल वो हो जाएगा जिसको मेन मेमोरी के अलावा किसी चीज़ की ज़रूरत ना पड़े, एल्गोरिथम डैट यूजेस मेन मेमोरी ड्यूरिंग द सॉर्ट, ठीक है. अब यहाँ पे क्वेश्चन दैट आई वांट टू रेज इज दैट वेदर बबल सॉर्ट इज इंटरनल सॉर्टिंग एल्गोरिथम और एक्सटर्नल, ठीक है. ये क्वेश्चन डायरेक्ट मैं कोट कर रहा हूँ और ये केवल आपके सोचने की बात है. बबल सॉर्ट एल्गोरिथम में आपने क्या किया, एरे का यूज़ किया था, दैट वॉज द डेटा स्ट्रक्चर एरे, और एरे तो आपका मेन डेटा स्ट्रक्चर का एक पार्ट है,
उसके लिए आपको बाहर से कुछ भी अरेंजमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए उसके अलावा एरे में एलिमेंट्स को स्टोर करने के अलावा आपने क्या किया था, एरे में एलिमेंट्स को स्टोर करने के अलावा आपने केवल स्वैपिंग की थी, और स्वैपिंग के लिए केवल इंटरनल रजिस्टर्स की ज़रूरत होती है, इसके अलावा कुछ ज़रूरत नहीं होती। रजिस्टर्स आर रिक्वायर्ड। तो एरे और रजिस्टर्स ये दोनों मेन मेमोरी का पार्ट है, राइट। तो आपका जो बबल शॉट हो वो क्या हो गया, इंटरनल हो गया, ठीक है। तो अगर कोई पूछता है कि बबल शॉट एल्गोरिथम क्या है, इंटरनल है एक्सटर्नल है, नन ऑफ दीज, नथिंग कैन बी सेड, तो सर्टेनली बबल शॉट इज इंटरनल शॉटिंग एल्गोरिथम, इट शुड बी क्लियर टू यू ऑल। नाउ व्हाट इज द एवरेज केस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बबल शॉट, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट फाइनेस्ट क्वेश्चन। अब क्या होता है, जब एल्गोरिथम बच्चे पढ़ते हैं तो वो डायरेक्टली भाई इसकी कॉम्प्लेक्सिटी ये हुई, इसकी कॉम्प्लेक्सिटी हुई, रट करके जाते हैं। अरे 200 एल्गोरिथम है, किसकी कॉम्प्लेक्सिटी रटोगे? और वो एल्गोरिथम की कॉम्प्लेक्सिटी पूछ रहा है तो समझ में भी आ रहा है, वो तो स्टेप्स की कॉम्प्लेक्सिटी पूछते हैं। गेट ऐसा एग्जाम नहीं है कि वो कोई भी क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको मिल जाएगा, आपको कॉम्प्लेक्सिटी को ट्रेस आउट करने का तरीका समझना पड़ेगा, ठीक है। देखिए, इट इज़ टॉकिंग अबाउट द एवरेज केस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बबल शॉट। कॉम्प्लेक्सिटी होती क्या, इट इज़ अ वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग द एवरेज अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज डेट आर बींग कंज्यूम्ड ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ एन एल्गोरिथम, ठीक है। किसी भी एल्गोरिथम के एग्जीक्यूशन के दौरान वो एल्गोरिथम जितना भी कंजम्पशन करता है इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज, राइट, डेट इज बेसिकली कंसिडर्ड एज कॉम्प्लेक्सिटी। अब देखिए, हम बबल शॉट का एग्जीक्यूशन हमने अच्छे से देखा है। आप याद कीजिए कि जब आप पहले स्वैप पे जाते थे, राइट, तो आपको कितने कंपैरिजन करने पड़ते थे, लास्ट तक पहले एलिमेंट से चलेंगे, लास्ट एलिमेंट तक पहुंचेंगे, एन एलिमेंट है, नंबर ऑफ कंपैरिजंस विल बी एन माइनस वन, ठीक है, ठीक। जब आप दूसरे पास पे चलेंगे तो आपका लास्ट वाले एलिमेंट सॉर्टेड हो चुका है, एक एलिमेंट घट जाएगा, नंबर ऑफ कंपैरिजंस विल बी एन माइनस टू। तीसरे पास पे नंबर ऑफ कंपैरिजंस विल बी एन माइनस थ्री। धीरे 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 यहाँ कहाँ पहुँच जाएगा, प्लस थ्री प्लस टू प्लस वन। यही है, यही मेन इक्वेशन है। जब हम उसके एग्जीक्यूशन के एनालिसिस करते हैं तो यही हमारे पास में निकल के आता है, एंड फ्रॉम दिस इक्वेशन वी हैव टू डिड्यूस द कंसिक्वेंट और द कंक्लूडेड कॉम्प्लेक्सिटी इन टर्म्स ऑफ फंक्शन फॉर दिस बबल शॉट, है ना। तो ये चीज़ हमारे पास निकल के आई कि अब हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करके इसकी ओवरऑल कॉम्प्लेक्सिटी डिड्यूस करनी है। ये है क्या, 1, 2, 3, 4, 5 अप टू एन नंबर ऑफ टर्म्स सम ऑफ एन नेचुरल नंबर है। आप सब लोग जानते हो कि सम ऑफ एन नेचुरल नंबर, ये क्लास 9th की मैथमेटिक्स है, दैट इज इक्वल टू एन बाई टू, टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी। डी कॉमन डिफरेंस होता है, एन टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स होता है, ए जो है इनिशियल एलिमेंट होता है, n बाई टू एन टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट। अब देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं इसमें, एक से शुरुआत किया n माइनस वन पर खत्म हुआ, तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो गए, एन माइनस वन बाई टू, टू ए, पहला एलिमेंट क्या है 1, 2.1 प्लस एन माइनस वन इंटू डी। एन माइनस वन को तो एज इट इज रहने दीजिए, एन माइनस वन, देखिए अब एन है टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट, यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट क्या है एन माइनस वन, तो एन की जगह क्या आ जाएगा एन माइनस वन आ जाएगा, और ये माइनस वन एज इट इज उधर जाएगा, ठीक है। और डी, डी मतलब कॉमन डिफरेंस, हर दो एलिमेंट के बीच में डिफरेंस क्या है, डिफरेंस वन का है, वन प्लस वन टू, टू प्लस वन थ्री, तो कॉमन डिफरेंस कितना है वन, इट बिकम्स एन माइनस वन बाई टू, टू प्लस एन माइनस टू, टू से टू कैंसिल आउट हो जा रहा है, इट बिकम्स एन इन टू एन माइनस वन बाई टू। इसको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं एन स्क्वायर के टर्म में एक इक्वेशन निकलेगी। जब भी कोई इक्वेशन फाइंड आउट होती है तो उसका जो मैक्सिमम पावर होता है, राइट, दैट एलिमेंट विथ मैक्सिमम वेटेज इज बेसिकली कंसिडर्ड एज द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द एल्गोरिथम। इसको आप सॉल्व करेंगे, दिस विल बिकम एन स्क्वायर माइनस एन बाई टू, सो कॉम्प्लेक्सिटी बिकम्स बिग ऑफ एन स्क्वायर, ठीक है, big O of n square becomes the average case complexity of the bubble shot. Now we will be discussing the best case complexity, है ना। अब यहाँ पे क्या रहा है, what is the best case complexity of bubble shot, ठीक है, bubble shot की best case complexity क्या होगी। तो best case कब होगा, जब array जो element है वो already sorted है, 1, 2, 3, 4, these elements are already sorted, ठीक है, 1, 2, 3, 4, जब आप सॉर्टिंग करना शुरू करोगे, इन दोनों का कंपैरिजन करोगे, कोई स्वैपिंग होगी, कोई इंटरचेंज होगा, नहीं होगा, 1, 2, 3, 4,
इन दोनों को कंपैरिजन करोगे स्वैपिंग होगा नहीं होगा, 1 2 3 4 इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे आप स्वैपिंग होगी नहीं होगी, 1 2 3 4। तो ये बेस्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी है, यहाँ पे कोई स्वैपिंग हो ही नहीं रही है। अब यहाँ पे अगर कोई स्वैपिंग नहीं हुई तो नेक्स्ट पास पे हमें जाने की ज़रूरत ही नहीं। अब यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कंपैरिजन आपने किया कितना, 1 2 3, कितने एलिमेंट्स है, 4 एलिमेंट। इफ देयर वर 4 एलिमेंट्स देन द नंबर ऑफ कंपैरिजन दैट यू हैड टू परफॉर्म दैट वॉज 3, राइट। तो अगर n नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे तो उनके लिए कितने नंबर ऑफ कंपैरिजन करोगे, n-1, ठीक है, जब एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है, विच इज द बेस्ट केस, राइट। उनके लिए कितने नंबर ऑफ कंपैरिजन करोगे, n के लिए n-1। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, बिग ऑफ n। मैंने पहले ही बताया कॉम्प्लेक्सिटी लिखते समय किसी भी इक्वेशन के हाईएस्ट पावर वाले टर्म को कंसीडर कर लेते, तो हाईएस्ट पावर वाला टर्म है यहाँ पे n, तो बिग ऑफ n। दिस इज द बेस्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बबल सॉर्ट, ठीक है। सो आई डू होप दैट यू ऑल हैव वेल सेटल्ड इन योर माइंड विद द एग्जीक्यूशन एंड विद द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द बबल सॉर्ट, राइट। दिस वॉज द फर्स्ट लेक्चर ऑफ दिस सीरीज, राइट, एंड आई हैव स्टार्टेड ऑफ विद द सब्जेक्ट डेटा स्ट्रक्चर एंड द टॉपिक सॉर्टिंग, ठीक है। सो आई थिंक दैट दिस इज ऑल अबाउट दिस लेक्चर। If you do have any doubt, if you do have any complexity in your mind, if you want to raise any question, then you can certainly comment in the comment box. Along with that, if you do have to contact me directly, then this is my mail, right, through which or at which you can send your doubts, right. And along with that, this is my contact number. You can contact me anytime. Feel free to contact me and clarify your doubts. Okay. This was the first video, and I had come up with the subject data structure and the topic sorting. This was the first video, so partly we have dealt with the orientation part, that is what are the strategies that are basically required in order to handle these type of examinations, right. And partly I have discussed a topic. In next video we will be discussing with 2 or 3 sorting techniques, right. These videos will be uploaded from time to time, right. Use these videos, utilize these videos for your welfare, है ना, इसको ढंग से यूज़ कीजिए, एंड प्रैक्टिस इज मस्ट। आप लोगों को एग्जीक्यूशन समझ में आ गया, आप लोग खुद से एक बार एग्जीक्यूट कर लेंगे, देन यू विल बी एबल टू हैंडल एनी टाइप ऑफ MCQs ऑन दिस टॉपिक ऑफ बबल सॉर्ट, ठीक है। नाउ इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट इंसर्शन सॉर्ट एज वेल एज सिलेक्शन सॉर्ट, एंड आई अगेन रिपीट इट, इफ यू डू हैव एनी डाउट, इफ यू वॉन्ट टू रेज एनी क्वेश्चन, यू आर मोस्ट वेलकम टू डू सो। यू कैन कमेंट इन द कमेंट बॉक्स ऑल्सो, अलॉन्ग विद डैट यू कैन पिंग मी डायरेक्टली ऑन दिस ईमेल आई डी और ऑन दिस कॉन्टैक्ट नंबर। दिस इज ऑल, थैंक यू।